हेलो फ्रेंड्स, दैनिक क्लासेज में आपका स्वागत है। दोस्तों, आपके JVVNL असिस्टेंट के बारे में बात करके चलेंगे। आपको पता है आपके टाइपिंग की डेट, एफिशिएंसी की डेट आ चुकी है। अब आपको किस तरह से टाइपिंग करना है, एफिशिएंसी आपको कहां से करके चलना है, किस तरह से आप दोनों में अच्छे नंबर लेके आओ और सिलेक्शन लो, सारी डिटेल, सारा सब कुछ मैं आपको बता के चलूँगा। तो आपको अच्छे से देखना है, जो बताऊँ उस पर अच्छे से आपको गौर करके चलना है। आपके राजस्थान विद्युत प्रसारण निगम लिमिटेड का नोटिफिकेशन आ चुका है। अगर आपने नहीं देखा तो इसको आप अच्छे से देख के चलें। कनिष्ठ सहायक वाणिज्यिक सहायक अर्थात कॉमर्शियल असिस्टेंट की आपकी ये वैकेंसी थी। अब आपके देखो, इसमें जो मेन बात मैं आपको बता देता हूँ, हिंदी में आपके टाइपिंग होगी, इंग्लिश में आपके टाइपिंग होगी। हिंदी में एफिशिएंसी टेस्ट होगा, इंग्लिश का एफिशिएंसी टेस्ट आपके होने वाला है। इसके बारे में सारी डिटेल मैं आपको बता के चल रहा हूँ। हिंदी में आपको पता है 10 मिनट की आपके टाइपिंग है, 25 नंबर आपको दिए जाएंगे। ऐसे इंग्लिश में 10 मिनट की टाइपिंग 25 नंबर। उसके बाद में हिंदी में 10 मिनट की एफिशिएंसी 25 नंबर और इंग्लिश में 10 नंबर की एफिशिएंसी 25 नंबर। टोटल 100 नंबर आपके यहाँ पर हो जाएंगे। हर पार्ट में आपको 10 मिनट आपको मिलने वाले हैं। 10 मिनट का समय आपको मिलने वाला है। जो इम्पोर्टेंट चीज़ें हैं वो मैं आपको बता के चल रहा हूँ और हम बात करके चलेंगे एफिशिएंसी आप कैसे करनी है, किस तरह से आप एफिशिएंसी करके चलोगे। आपको पता है 25 अंक हो गए तो टोटल 100 नंबर आपके हो गया। अब पैराग्राफ में आपके क्या आएगा कि जैसे इंग्लिश में बात करेंगे तो 500 शब्द आपको लिखने होंगे, 10 मिनट का आपको समय दिया जाएगा। और ऐसे हिंदी में 400 शब्द आपको लिखने होंगे। तो ये आपको समय के बारे में बताया गया है, इतना समय मिलेगा, इतने शब्द आपको दिए गए हैं। अर्थात एक शब्द के आपको इंग्लिश में 0.5 नंबर मिलने वाले हैं, अंक मिलने वाले हैं। एक शब्द का मतलब हो गया, जैसे हम इंग्लिश में बात करेंगे YES, ये एक शब्द हो जाता है। तो इस शब्द के, इस वर्ड के आपको 0.05 नंबर मिलेंगे। ऐसे हिंदी में हम बात करके चलेंगे तो आपको 0.0625 अंक मिलेंगे। गलतियां क्या क्या कर सकते हो, क्या क्या गलतियां हैं जिसके नंबर कटते हैं। जैसे कोई वर्ण आपने गलत लिख दिया, वर्ण का मतलब होता है YES, तो Y यहाँ पे मान लो वर्ण हो गया, तो ये Y आपने गलत लिख दिया, Y की जगह U लिख दिया, इसको बोलते हैं। ये ध्यान रखना आपको। कोई पूरा शब्द ही गलत लिख दिया या कोई अंक आपको टाइप करना है, 135 की 235 आपने टाइप कर दिया तो उनके नंबर कटेंगे। मतलब आप जो गलतियाँ करोगे वो गलतियाँ आपको नहीं करनी है, गलतियों पर आपको ध्यान देकर चलना है। एफिशिएंसी के बारे में बात करके चलेंगे। देखो, आपके जो एफिशिएंसी का टेस्ट आने वाला है, एफिशिएंसी होने वाली है। एफिशिएंसी में 10-10 मिनट आपको मिलेंगे। अब ये जो आपकी एफिशिएंसी आने वाली है, ये कंप्लीट एफिशिएंसी आपको डेनिल क्लासेस की ऐप आप डाउनलोड करो, प्ले स्टोर पर जाओ, वहाँ पे सर्च करो डेनिल क्लासेस ऐप। वहाँ पे आप जाओगे तो आपको एफिशिएंसी की क्लास मिल जाएगी। आपके कॉमर्शियल असिस्टेंट की एफिशिएंसी की क्लास आपको वहाँ मिल जाएगी। कंप्लीट एफिशिएंसी की क्लास आपको वहाँ पे पहले से ही प्रोवाइडेड है। अब इसमें आपके प्रैक्टिस सेट भी डाल दिए जाएंगे, तो आप वहाँ पे प्रैक्टिस सेट भी देख सकते हो किस तरह के एग्ज़ाम में प्रश्न आते हैं। बाकी कंप्लीट वीडियो आपके वहाँ अपलोड कर दिए गए हैं। अब यहाँ पे प्रैक्टिस सेट भी डाले जाएंगे ताकि आप प्रैक्टिस भी कर सको कि किस तरह से आपको एग्ज़ाम में पेपर करना है, एफिशिएंसी आप किस तरह से करके चलोगे। तो आपको ध्यान देना है, इनको अच्छे से करके जाना है। देखो, इन चीज़ों को हल्के में मत लेना कि मैं तो ऐसे ही पास कर लूँगा। एफिशिएंसी क्या होती है, नॉर्मली होती है। अगर ये करने बैठोगे, इस तरह से सोच रखोगे तो नंबर नहीं आने वाले हैं। एफिशिएंसी में भी आप अच्छे से ध्यान दोगे, अच्छे से करके चलोगे, तभी आपके नंबर आएंगे। क्योंकि आपको पता है जो कंट्रोल वाले फंक्शन हैं वो एग्ज़ाम में नहीं आते। कंट्रोल C, कंट्रोल V, कंट्रोल A, ये सारे वहाँ काम नहीं आने वाले हैं। आप इनको यूज़ नहीं कर सकते हो। फंक्शन की को यूज़ नहीं कर सकते हो आप। जैसे फंक्शन की होती है F1, F2, इनको आप यूज़ नहीं कर सकते हो। तो आपको ध्यान देना है, ओवर स्मार्ट नहीं बनना है। सीख कर जाओगे तभी आप पेपर अच्छा कर पाओगे। तो यहाँ पे कंट्रोल की ये सब काम भी नहीं आएंगी। कट, कॉपी, पेस्ट, ये कंट्रोल C, कंट्रोल V, ये आप नहीं कर पाओगे वहाँ पे। तो ध्यान देना, एफिशिएंसी आपको अच्छे से करके जानी है। और ये जो कंप्लीट एफिशिएंसी आपके है, डेनिल क्लासेस की ऐप पर आप जाओ, केवल 99 रुपीज़ में आपको एक कंप्लीट एफिशिएंसी मिलने वाली है। 99 रुपीज़ में सारा सब कुछ आपको आपके एफिशिएंसी का मिलेगा, जहां आप अच्छे से सीख सकते हो और बाद में प्रैक्टिस भी कर सकते हो। एग्ज़ाम में किस तरह के आपके क्वेश्चंस आएंगे उसकी आप प्रैक्टिस भी कर सकते हो। मतलब वहाँ से आपकी एफिशिएंसी दी बेस्ट होने वाली है, आपको ध्यान देना है। देखो, टाइपिंग के बारे में भी मैं आपको बता दूं। देखो, टाइपिंग, पहली बात तो है आपके पास इतना ही समय है, 5-7 दिन का समय बचा है।
तो टाइपिंग आप जैसे पहले से करते हुए आ रहे हो, अब आपकी मान लो 25 की स्पीड है, किसी की 30 है, किसी की 35 है, अब आप टाइम बढ़ा दो। अब जितने आपके पास ये दिन बचे उसमें 8 घंटे 10 घंटे आप टाइम दो, अच्छी खासी स्पीड भी आ जाएगी, एक्यूरेसी भी आपकी अच्छी होगी, क्योंकि कम समय बचा है। जितना ज़्यादा टाइम दोगे उतना ज़्यादा अच्छा रहेगा आपके, क्योंकि आपको पता है यहाँ अच्छे नंबर आप लेकर आ गए तो आप सिलेक्शन ले लोगे, यहाँ आपका सिलेक्शन हो जाएगा। और ज़्यादा दिन की बात नहीं है, 5-7 दिन की बात है। 5-7 दिन इसमें अच्छे से कूद जाओ, अच्छे से लग जाओ, पूरा अपना 100% एफर्ट दो, यहाँ पे आप सिलेक्शन ले लोगे। इन दिनों आप सब कुछ छोड़ के जो कॉमर्शियल असिस्टेंट में जा रहे हैं इसकी अच्छे से तैयारी करें। टाइपिंग हिंदी इंग्लिश दोनों अच्छे से करें, एक्यूरेसी पे ध्यान दें, अच्छे से पूरा फोकस करके आप टाइपिंग करो, अच्छे से आप टाइपिंग करो, हिंदी इंग्लिश दोनों करके चलो। और साथ ही आप एफिशिएंसी का जो मैंने आपको बता दिया वहाँ से आप एफिशिएंसी करके चलो, आपका अच्छा स्कोर होगा, सारा सब कुछ आप अच्छा कर पाओगे। देखो टाइपिंग में क्या होता है, जब हम टाइपिंग करते हैं हमारी गलतियां ज़्यादा होती हैं, गलतियां हम बहुत करते हैं। उसके पीछे कारण ये होता है कि हम टाइपिंग जब करने बैठते हैं तो सीधा ही टाइपिंग ही करने लग जाते हैं, कोई भी पैराग्राफ करने लग गए। आपको ये नहीं करना है। जब भी आप टाइपिंग करने बैठो, जब आप एग्ज़ाम में भी जाओगे तब भी आपको यही करना है। सबसे पहले सारी की प्रेस करके आप ज़रूर देखना। इंग्लिश में एक एक्सरसाइज होती है द क्विक ब्राउन फॉक्स, आपको टाइप करना है द क्विक ब्राउन फॉक्स जम्प्स अपॉन राइट ओवर द लेजी डॉग। इससे आपको ये पता लग जाएगा कि कोई भी की है, कौन सी की है जो काम नहीं कर रही है, वो सारा आपको वहाँ पता लग जाएगा। और जब आप घर पे भी प्रैक्टिस करो, कहीं भी प्रैक्टिस करो, तो सबसे पहले ये बेसिक एक्सरसाइज ज़रूर किया करो। जैसे इंग्लिश की टाइपिंग कर रहे हो, द क्विक ब्राउन फॉक्स लगा ली, उसको कंप्लीट कर लिया। उसके बाद में और बेसिक एक्सरसाइज कर ली, जैसे ASDF वाली कर ली, ऊपर QW वाली कर ली, नीचे वाली कर ली, होम वाली, अपर वाली, लो वाली, सारी सब कुछ आप करके चला करो। हाथ अच्छे बैठेंगे, एक्यूरेसी अच्छी रहेगी, स्पीड आपकी अच्छी रहेगी। कुछ स्टूडेंट के ये भी होगा कि जो हम स्पेस प्रेस करते हैं, कोई लेफ्ट से करता है, कोई राइट से करता है। जो भी हैबिट आपकी हो गई है वो आप चलने दो। अब जो हैबिट हो गई है उसको चेंज नहीं करना है। अब एग्ज़ाम का टाइम है, जहां आप जो कर चुके हो उसको चलने दो। जिस तरह से हो रहा है आपकी स्पीड बढ़ जाएगी, बस उसको रेगुलर अभी रहने देना, कुछ चेंजेज आपको नहीं करने हैं। लेकिन टाइपिंग जब भी करो तब बेसिक एक्सरसाइज करोगे पहले, उसके बाद में आप पैराग्राफ लगाओगे और पूरा ध्यान से फोकस से अच्छे से बैठ के आपको टाइपिंग करनी है। ज़्यादा ध्यान इधर उधर नहीं भटकाना है आपको। माउस का भी ध्यान रखना है। एग्ज़ाम में आपके माउस में जो लेफ़्ट वाला है वो तो काम करेगा, राइट वाला काम नहीं करेगा, तो ये आपको ध्यान देना है। आप राइट क्लिक नहीं कर सकते। जैसे आपके पैराग्राफ आ गया, एफिशिएंसी टेस्ट आ गई, आपको बोला कि इसको कॉपी करके पेस्ट कर दो, तो आप राइट क्लिक से कॉपी पेस्ट नहीं कर सकते, ना ही आप Ctrl+C Ctrl+V कर सकते हो। ये आपको ध्यान देना है, आपके वो भी काम नहीं आने वाला है। तो इन चीज़ों को आपको अच्छे से सीखना है। कंप्यूटर में ये कहाँ पे आती हैं, ये सारी चीज़ें किस तरह से बोल्ड करते हैं, इटालिक करते हैं, कॉपी करते हैं, पेस्ट करते हैं, सारा सब कुछ कंप्लीट डिटेल के साथ आपको मैंने एफिशिएंसी की क्लास में बताया हुआ है। वहाँ आप सारा सब कुछ देख सकते हैं, दी बेस्ट अच्छे से कर सकते हैं। तो जो इस एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं, ये 5-7 दिन हैं, अच्छे से आप लग जाओ, अपना दी बेस्ट करके चलो, यहाँ आप सिलेक्शन ले लोगे, सेलेक्ट आप हो जाओगे। साथ ही दोस्तों आपको इस वीडियो को जितना हो सके शेयर जरूर करना है, सबको आपको बताना जरूर है कॉमर्शियल असिस्टेंट एफिशिएंसी टेस्ट आप कहां से कर सकते हो, उसकी तैयारी कहां से कर सकते हो, ताकि सारे स्टूडेंट अच्छे से अपना दी बेस्ट दे सकें। वीडियो शेयर करना है, लाइक करना है। अगर आप डेनियल क्लासेस यूट्यूब चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब के साथ साथ बेल आइकन भी प्रेस कर लेना। इससे क्या होगा, कोई भी न्यू अपडेट आएगी वो आपको तुरंत मिल जाएगी। धन्यवाद।